नमस्कार दोस्तों आज हम आपको जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड रिपेयर करके दिखाने वाले हैं। कीबोर्ड को कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो दिखा रहे हैं इसको क्लीन करना है। पेट्रोल से कर लो या किसी, फिर सारे डस्ट जो आपको दिख रहे हैं कीबोर्ड पे, ये सारे डस्ट वगैरह को रिमूव कर लेना है कपड़े से। और ये देखिए इसका जो ऊपर का ये फिल्म लगा हुआ है कीबोर्ड का, कीपैड का, इसको रिमूव करना है। ये जेब्रोनिक्स का है ब्लूटूथ। और हमने पहले कीबोर्ड इसका ओपन कर रखा है ताकि वीडियो लंबी ना हो। अब इसमें देखिए हम इसको रिमूव करके इसके ऊपर का जो फिल्म है इसको अच्छे से सफाई करेंगे पेट्रोल से, और इसे ओपन करने के बाद इसके कील को हटा के और यहाँ पे फिर से हम पेट्रोल से या मिट्टी ऑयल से अच्छे से क्लीन करके और लगा देंगे। अभी हमारा कीबोर्ड काम नहीं कर रहा था, अब काम करने लगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।